पैसे नहीं है, चुरा लो, चुरा लो। भाई ऊपर की शरीर तो बढ़िया है लेकिन ये टांगे कुत्ता खा गया क्या तेरी? और चुराने के बाद हाथ मत आना, फरवरी बना देंगे। फरवरी बनाने के लिए पहले उसको पकड़ना पड़ेगा और पकड़ने के लिए दौड़ना होता है। तो तू इन मोमबत्ती जैसी टांगों से दौड़ने का सोच रहा है क्या गंडुए? 500 में क्या जा रही है कंपनी? शकल देख रहे हो इस हैवान की? बच्चे रात में देख रहे थे वो तो डर के मारे हक दे पैंट में।